नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक माय चैनल लाइव विथ आनंद शर्मा। दोस्तों, अपनी बरजोली की मशीन जो 2400 केजी की होती है, उसका मेन पंप में साउंड आ रहा है। तो चलिए आज दिखाते हैं कि कैसे इसको सॉल्व करते हैं। तो आइए ले चलते हैं आपको मशीन पे। दोस्तों, हमने चेक किया मेन पंप का जो मोटर है, इस मोटर की बेयरिंग में आवाज़ है। तो पहले हम इसका कूलिंग फैन निकालेंगे। देखिए, आपको दिखा रहे हैं कितना प्ले है ये अभी हम पहले इसका कूलिंग फैन निकाल लेंगे। हाँ, ये देखिए, ये इसकी हाउसिंग जो होती है ना मोटर की बेयरिंग सीट, वो बेयरिंग सीट डैमेज हो गया है। हाँ, ये देखिए इतना ये आगे पीछे हो रहा है। तो दोस्तों, ये 22 किलोवाट की मोटर है इस HP का। हाँ, 2400 केजी मशीन में 2 मेन पंप लगे होते हैं। ये पंप है अपना मेन पंप। ये देखिए, इसकी बेयरिंग वेयरिंग सही है, ग्रीसिंग भी सही है इसकी। तो ये हम चला के एक बार चेक कर ले रहे हैं ताकि कोई दिक्कत नहीं है। तो अपना पंप सही है। हाँ, अब ये देखिए दूसरा मोटर लाए दोस्तों हम। ये उठा के देखिए इसमें फिट कर लिए। हाँ, इसमें की अपना सेट करके लगा के फिट कर लिए। ये बोल्ट करके एक बार इसको टाइट कर देंगे। दोस्तों, चैन ब्लॉक के सारे लगानी पड़ती है क्योंकि मोटर जो है अपना, उसमें वेट काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ये अपना मोटर हम लगा दिए हैं। अब इसमें हम ऊपर से कूलिंग फैन लगा लेंगे, चैन खोल के। ये कूलिंग फैन लगा दिया हमने। अपना देखिए, अब इसका ये टर्मिनल प्लेट है, टर्मिनल प्लेट बोलते हैं इसको, टर्मिनल। हाँ, ये अपना लगा दिए, कनेक्शन कर लिया है अपना। अभी अपना मोटर चला रहे हैं और ये मोटर अपनी चल रही है। हाँ, कोई साउंड नहीं है। अभी हमने ऊपर का कवर निकाल रखा है क्योंकि मैं चेक करने के बाद लगाएंगे। तो ये देखिए बढ़िया चल रही है। दोस्तों, आइए हम मशीन पे आपको दिखाते हैं। ये देखिए, अभी अपनी मशीन चालू हो गई है। हाँ, और ये रहा मशीन। देखिए, इसमें डबल व्हील होती है, 6 ट्यूब की मशीन है अपनी। और ये देखिए, इसकी फैब्रिक लोड हो रहा है। ये अपना फैब्रिक लोड हो रहा है। ये पूरा फैब्रिक एक ट्यूब का लोड हो चुका है। दोस्तों देखिए, प्लेटर के सहारे कैसे कपड़े को सेट कर देता पूरे बास्केट में। हाँ, ये पूरा कपड़ा सेट है बास्केट में। अगर प्लेटिंग सही से होगा तो कपड़ा जल्दी फंसता नहीं है। ये देखिए दोस्तों, अभी इसमें लोडिंग करना बाकी है फैब्रिक को। अभी हम लोड करेंगे इसमें। तो ये देखिए 2400 की जो मशीन है, ये इसका कंट्रोल है, HMI जो बोलते हैं। डिस्प्ले जो होता है HMI है। और ये अपनी देखिए फैब्रिक लोड हो रहा है अपना दूसरे ट्यूब के लिए। तो एक बार लोड होने के बाद हम आपको दिखाएंगे कि मशीन चलती है कैसे, क्या है क्या नहीं है। दोस्तों, आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक चाहिए बताएं प्लीज़। ये देखिए अपनी मशीन चालू हो गई है। सारे ट्यूब में फैब्रिक लोड हो चुका है। हाँ, ये अपनी देखिए फैब्रिक चल रहा है इसमें। देखिए ये फैब्रिक चल रहा है अपना। अब अपनी मशीन रेडी है अब कलर के लिए। अब ये फैब्रिक कलर होगा, डाई होगा। तो मशीन अपना ऑटो में चल रहा है। ये इसका इमरजेंसी बटन होता है। ये देखिए अपना मशीन चालू है। आइए इसका दिखाते हैं साइड टैंक। ये अपना है साइड टैंक, ये CT टैंक है। ये देखिए अभी इसमें डोजिंग लगी हुई है। ये DT टैंक है अपना। आइए हम आपको मेन पंप दिखाते हैं जो हमने आपको फिट करके दिखाया है। ये देखिए, ये है हमने मोटर स्पेयर में अपनी थी, इसको हमने भी यहाँ लगा लिया है और लगा के मशीन चालू कर दिए हैं। तो ये देखिए इसका ये इन सेक्शन है, ये आउटलेट सेक्शन है। ये हीट एक्सचेंजर से होते हुए फैब्रिक तक जाती है इसकी पानी। ये देखिए जो पाइप लगी हुई है ना, ये सीधे नोजल में जाती है। ये सीधे जाके बिंच में फैब्रिक पे उसका फोर्स जाता है तो अपना फैब्रिक चलती है इसमें। ये हो गया देखिए अपना ये है रेगुलेटर, एयर रेगुलेटर, FRL बोलते हैं इसको। देखिए ये अपना पानी लगा हुआ है टैंक में भी। ये देखिए डोजिंग जा रही है। देखिए अभी जाएगी कैसे डोजिंग अपनी। ये दूसरा वाला टैंक है। ये देखिए ये डोजिंग लगा हुआ है, डोजिंग पंप के सहारे ये पानी गया। एक बार फिर से पानी आएगा इसमें, ये पानी आएगा। तो दोस्तों प्लीज़, आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बने रहिए चैनल के साथ, दिखाएंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। यह है अपना कंट्रोल पैनल।
ये अपना कंट्रोल पैनल है दोस्तों। इसमें एक और पंप लगी हुई है, मेन पंप आपको दिखाते हैं आपको। ये दूसरा मेन पंप है। ये दोनों मेन पंप एक साथ चलती है, एक साथ बंद होते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये इसका फिल्टर बॉक्स होता है जो ये तो ना ये देखिए, ये अपना फिल्टर बॉक्स है यहाँ नीचे में। अब ये देखिए, ये फ्लो मीटर है, अभी फिल्टर बॉक्स दिखाएंगे आपको। ये अपना हीट एक्सचेंजर हो गया। ये ऊपर पीटीएन, ये देखिए रिजर्व टैंक, स्टॉक टैंक भी बोलते हैं इसको। ये अपना स्टॉक टैंक है दोस्तों, एक ही टैंक है। ये देखिए फिल्टर बॉक्स भी अपना नीचे एक ही होता है पूरा यहाँ से वहाँ तक। ये देखिए ट्रेप वाल है जो हीटिंग लगने पे इसमें